पेशावर की फार्मास्यूटिकल कंपनी के खांसी के शरबत में जहरीले अज्जा का इंकशाफ हुआ है। ड्रैप ने मुल्क भर में सप्लाई होने वाले खाम माल को वापस मंगवा लिया। मुलविस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की गई है। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने पेशावर की फार्मास्यूटिकल कंपनी के खांसी के शरबत वापस मंगवा लिए हैं। ड्रैब हुक्काम के मुताबिक खांसी के शरबत में थाईलैंड से दरामद शुदा प्रोपलीन ग्लाइकोल नामी खाम माल इस्तेमाल किया गया है जो जहरीला है। इसकी मिकदार 25% पाई गई है। पूरे मुल्क से थाईलैंड से दरामद शुदा खाम माल वापस मंगवाया जा रहा है। मुलविस अफराद के खिलाफ कार्रवाई की गई है। मजीद तहकीकात जारी है।